जिले मेदक की अल्लाहदुर्ग मंडल में वाक़ बुदगा जंगम कॉलोनी में दिल दहला देने वाला वाक़या पेश है। मुकामी सादिया और साइमा के 5 बच्चे हैं, जिनमें 3 लड़के और 2 लड़कियां शामिल हैं। गुज़िश्ता 2 दिनों से बच्चों की सेहत खराब थी, जिस पर मां साइमा ने 1 माह कबल मुकामी PHC से लाई गई बुखार की दवा बच्चों को पिलाई। दवा के इस्तेमाल के बाद प्रिया नामी कमसिन लड़की को उल्टी आने लगी और उसकी मौत हो गई, जबकि दीगर 2 बच्चे श्रीनु और ऐश्वर्या की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। खातून ने बताया कि 1 माह कबल बच्चों को ऐसी ही बीमारी लाहक हुई थी और तब भी इसी दवा से उनकी तबीयत बेहतर हुई थी, इसीलिए इस बार भी वही दवा पिलाई गई। ताहम इस बार दवा का असर उल्टा पड़ा और बच्चे शदीद मुतासिर हो गए।